एक दिन सूजी बोली, आज मेरा मूड कुरकुरा है। तेल कढ़ाई में बोला, आजा भाई मैं तुझे आज स्टार बनाता हूँ। सूजी ने नमक मिर्च से दोस्ती की। हरा धनिया बोला, मैं भी आऊँ। फिर जैसे ही सूजी स्नैक कढ़ाई में गई, पड़ोस वाले बोले, आज तो खुशबू ही अलग है। जैसे ही प्लेट में आए सूजी स्नैक, चटनी बोली, अब तो मैं वायरल हूँ। पहला बाइट लेते ही सब बोले, अरे सूजी तो सच में हीरो निकला। क्या आप लोग को ये स्नैक पसंद है? तो आप लोग भी ज़रूर बनाइएगा। इसे बनाना बहुत ही आसान है और ये सच में बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बनता है। अगर आप लोग को वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा।